નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર ધોરણ સાત વિષય હિન્દી સ્વ અધ્યન ભાગ નંબર ચારનો પાઠ નંબર આઠ દોહા અષ્ટકની વાત કરવાના છીએ અહીંયા મિત્રો આ રીતનું સ્વ અધ્યન પથિના પાઠ નંબર આઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબ્સ્ક્રાઇબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો બીજું કે મિત્રો શોધ્યન પથી ભાગ ચારના દરેક પ્રકરણના સોલ્યુશન આપણી યુટ્યુબ ચેનલના પ્લે લિસ્ટમાંથી મળી જશે અને આ દરેક પ્રકરણની તમારે પીડીએફ જોઈતી હોય તો આપણે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી એપ્લિકેશન શાળા શિક્ષકની લિંક આપેલી છે ત્યાંથી આ શાળા શિક્ષક એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી અને આ બધા પ્રકરણની પીડીએફ મેળવી શકો છો તો શરૂ કરીએ ધોરણ સાત વિષય હિન્દી શોધ્યન પથી ભાગ ચાર પ્રકરણ આઠ દોહા અષ્ટક तो ये प्रश्न एक छे सही विकल्प चुनकर बॉक्स में रेड का निशान कीजिए तो शब्दार्थ की गलत जोड़ पहचानिए तो यहाँ सुजानी मूर्ख त्यार पछी बीजू लोहा भस्म होना लोहा भस्म हो जाना मुहरे का सही अर्थ होता है कठिन चीज का भी नाश होना त्यार पछी त्रिजु छे तरुवर का समानार्थी शब्द तो पेड़ चौथु अनाज फटने का छाज शब्द समूह के लिए एक शब्द कौन सा है सुच पथिक को खजूर के फल नहीं मिलते क्यों क्योंकि वह बहुत ऊँचाई पर लगते हैं। छठू रहीम के मतानुसार बड़ों को प्रभावित होकर छोटो की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए त्यारछी प्रश्नों के उत्तर लिखिए तुलसीदास ने गरीब की हाय के लिए कौन सा उदाहरण दिया है तुलसीदास ने कहा है कि गरीब की हाय कभी खाली नहीं जाती जैसे मुंह मुहे ढोर के चाम से लोह से प्रश्न हो जाता है मित्रों वीडियो सारा लगे हुए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने भूलवा नहीं बीजू आप गरीब लोगों की मदद कैसे कर सकते हैं हम गरीब लोगों को जरूरतमंद वस्तुएं देकर मदद कर सकते हैं हम उसे पैसे देकर या उनको उनके बच्चों को भी पढ़ाई लिखाई का खर्चा देकर भी मदद कर सकते हैं त्रीजू आप अपनी संपत्ति का उपयोग कैसे करेंगे हमें अपनी संपत्ति का संपत्ति का योग्य तरीके से उपयोग करना चाहिए उससे हमें गरीब और जरूरतमंद लोगों की सहाय करनी चाहिए चौथो साधु पुरुष में कौन से कौन कौन से गुण होने चाहिए साधु पुरुष में सत्यनिष्ठा धैर्य दयालु विद्या स्नान संयम परमार्थ और धर्म का पालन आदि जैसे गुण होने चाहिए पाँचवों हमें सबसे मिल कर क्यों रहना चाहिए इस संसार में पाति पाति के लोग हैं लेकिन हमें सबसे मिलकर रहना चाहिए जैसे टूटा हुआ धागा जुड़ता नहीं और जूते तो उसमें गाठ पड़ जाती है छठू कबीर ने बड़े लोगों के बारे में क्या क्या बताया है कबीर कहते हैं कि हमें बड़े लोगों को देखकर छोटे लोगों को अनदेखा नहीं करना चाहिए क्योंकि जहां सुई काम आती है वहां तलवार काम नहीं आती और खजूर का पेड़ बड़ा है लेकिन उसकी छाव और फल नहीं मिलते प्रश्न त्र दोहा का भावार्थ लिखिए तो साधु ऐसा चाहिए जैसा शुभ सुभा सार सार को गाही रहे थोड़ा देख उड़ाए तो आ रीतने नो साधु या अच्छा मनुष्य वही जो अच्छे गुणों का अपनाए और बुरी बातों को छोड़ दे जैसे सूप अनाज का अच्छा हिस्सा रखता है और कचरा उड़ाकर अलग कर देता है वैसे ही बुद्धिमान व्यक्ति भी अच्छी बातों को ग्रहण करता है और बुरी बातों को छोड़ देता है त्यार बीजू तुलसीदास हाय गरीब की बराबर तो एन भाव नीचे लखेलो तुलसीदास जी कहते हैं कि गरीब की हाय कभी व्यर्थ नहीं जाती जिस प्रकार थोर, थोर नाम के जानवर की चमड़ी से बना हुआ डोर लोहे को भी काट कर राख कर देता है उसी प्रकार गरीब की पीड़ा भी असर जरूर दिखाती है मित्रों वीडियो सारो लगे तो लाइक शेर सब्सक्राइब करजो जो त्यार प्रश्न त्रेवर्थ रहीम देखी बड़े को लघु न दीजिए डारी तो जी नहीं चाहिए जहाँ सुई का, का काम होता है वहाँ तलवार किसी काम की नहीं होती हर वस्तु का अपना महत्व होता है त्यार निम्नलिखित दोहे का ज्ञान कीजिए अमार दोहा गना

लोग अपने शरीर की सफाई तो मल मल धोये शरीर को धोये न मन मेल ना है गंगा घूमती रहे बेल के बेल त्यार नीचे दिए गए कवियों के बारे में लिखिए तो कबीर कबीर दास भारत के महान संत कवि और समाज सुधारक थे उनका जन्म पंद्रवी शताब्दी में माना जाता है वे काशी में पढे पले बढ़े कबीर ने कभी जाति भेदभाव अंधविश्वास और दिखाई को सही नहीं माना वे सभी धर्मों में मानते समानता की बात करते थे कबीर ने अपने दोहे से और साखियों के, के माध्यम से लोगों को सच्चाई प्रेम ईमानदारी और सरल जीवन का संदेश दिया उनकी भाषा सरल और जनता की बोलचाल वाली थी जिसे संत भाषा कहा जाता है उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता पर जोर दिया और कहा कि भगवान एक ही है बस उसे पाने के रास्ते अलग अलग है कबीरदास के दोहे आज भी बहुत प्रसिद्ध है और लोग को सही मार्ग दिखाते हैं। उनका मुख्य ग्रंथ बीजक कहलाता है त्यारछी तुलसीदास तो आ रीत तुलसीदास विषय फकर लखवा छे तुलसीदास भारत के महान कवि संत और भक्त थे उसका जन्म सोलहवीं शताब्दी में उत्तर प्रदेश के राजापुर गांव में माना जाता है वे भगवान राम के परमहश भक्त परमहंस भक्त थे और अपना पूरा जीवन राम भक्ति में बिताया तुलसीदास ने सर भाषा में ऐसी रचनाएं लिखी जिन्हें आप लोग आसानी से समझ सकते उनकी सबसे प्रसिद्ध रचना रामचरित मानस है जिसमें उनके राम के जीवन का बहुत सुंदर वर्णन किया है यह पुस्तक आम लोगों में बहुत लोकप्रिय है उनकी भाषा सरल सहज और भावपूर्ण होती थी उन्होंने समाज की नैतिकता भक्ति और अच्छे आचरण का संदेश दिया तुलसीदास जी ने कई बड़े ग्रंथ लिखे जिसमें पत्रिका दोहावली कवितावली गीतावली आदि प्रमुख है तुलसीदास का जीवन प्रेम भक्ति और सदाचार का एक आदर्श उदाहरण माना जाता है त्यारछी मित्रों रहीम विशेष रहीम दास का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान ए खाना था। वे अकबर के नवरत्नों में से एक थे उनका जन्म में में लाहौर हुआ था। रहीम एक महान कवि दानवीर और विद्वान थे उन्होंने हिंदी संस्कृत अरबी तथा फारसी भाषा का अच्छा ज्ञान था रहीम अपनी रचनाओं नैतिकता सदाचार दया विनम्र और मानवता का संदेश दिया लिखे दोहे बहुत प्रसिद्ध है रहीम कठिन जीवन मूल्यों को भी सरल में समझा देते थे उन्हें दोहे आज भी बच्चों और बड़े को अच्छे संस्कार दिखाते हैं का स्वभाव और दानशील बहुत दानशीलता बहुत थी इसलिए उन्हें दानवीर रहीम भी कहा जाता है प्रश्न सात विलोम शब्द के सही जोड़ को मिलाकर मिलान करके दोनों शब्द का वाक्य प्रयोग कीजिए तो आ रीत वाक्य प्रयोग स्वकाज काम तो सब करते हैं हमें पर काज काम करना चाहिए भला बुरा हमें बुरो लोगों बुरा हमें बुरे लोगों से दूर रहना चाहिए वह भला आदमी प्रेम नफरत हमें सबके साथ प्रेम से पेश आना चाहिए हमें सबके साथ नफरत से पेश नहीं आना चाहिए सत्य और असत्य हमें सत्य बोलना चाहिए हमें असत्य नहीं बोलना चाहिए मृत जीवित वहाँ मृत कुत्ता पड़ा था वहां जीवित कुत्ता नहीं पड़ा था दूर नजदीक सूरत दूर है सूरत नजदीक नहीं है बड़ा छोटा आंख में आँख मेरा बड़ा भाई है आँख मेरा छोटा भाई नहीं है त्यारछी प्रश्न आठ वाक्यों में रेखांकित शब्द का प्रश्न वाचक और सबन्धवाचक सर्वनाम है उन्होंने बीच दी गई तालिका में वर्गीकृत कीजिए તો આ રીતના શબ્દ છે કોણ જેસા બરાબર અહીંયા આપણે લખવાના છે આ બધા શબ્દો પ્રશ્ન વાચક સર્વનામ અને સંબંધ વાચક સર્વનામ કોન કિસ્કા ક્યા કિસે કિસ્ને સંબંધ વાચક જેસા વેસા જીસ્કી કુસકી જો વો જો વીસને ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર નવ आप संयुक्त कुटुंब में रहना चाहेंगे या विभक्त कुटुंब में क्यों तो आ रीत जवाब परिवार में रहना पसंद करूंगा क्योंकि संयुक्त कुटुंब में घर के सभी सदस्य एक साथ रहते दादा दादी माता पिता भाई बहन चाचा चाची आदि ऐसे घर में प्यार सहयोग सुरक्षा ज्यादा होती है जब घर में कोई लोग होते हैं तो बहुत मुश्किल समय से समय में भी सभी साथ देते हैं बच्चों को बड़ों को बच्चों को बड़ों से संस्कार और अच्छी आदतें मिलती है घर का काम भी सभी मिलाकर करते हैं त्यौहार और खुशियां साथ मनाने का आनंद दोगुना हो जाता है हालांकि विभक्त परिवार में भी शांति और सुविधा मिल सकती है पर संयुक्त परिवार के साथ रहने का आनंद और अपना ज्यादा महसूस होता है इसीलिए मेरी राय है